शोमा छानी। ये देखो इधर, ये सामने जो है होम स्टे। अगर किसी को होम स्टे में रुकना है तो आप शोमा आ सकते हैं। ब्लेज स्टार, ये देवदार का पेड़ और सामने जो पहाड़ दिख रहा है ये है धारना धार। छोटे छोटे गांव दिख रहे उधर, चाड़ी मोंगाड़ और ये बगीचे, सेब के बगीचे और ये होम स्टे। किसी को अगर होम स्टे में रुकना है तो मुझे कॉल कर सकते हैं। और ऊपर जो जंगल दिख रही है जंगलाई चौकी, सेब के बगीचे। ये जो गांव दिख रहा सामने ये भंगार और नीचे है खिराड़। ब्यूटीफुल होम स्टे।